If you are planning to apply for GKS 2022 graduate scholarship and if you are worried about how to apostille your documents or how to attest your documents from Korean embassy or consular attestation, then this video is for you. So let's start. Hello viewers, I am Amar Dilawar and in this video I will discuss about the apostille attestation of documents or consular attestation of documents from the Korean embassy in your country. As you know that GKS have announced a pre-notice about GKS 2022 for this year that you need 3 documents to be attested from Korean embassy in your country or you have to apostille those documents. These are your proof of citizenship, that your proof of citizenship and your parents' proof of citizenship. It includes your national identity card, your FRC family registration certificate, your birth certificate or your passport. So these documents must be apostilled or attested from the Korean embassy in your country. And second document is your bachelor's degree or master's degree if you want to apply for PhD, or bachelor's and master's transcript if you want to apply for PhD, and only bachelor's transcript if you want to apply for master's. So in this video, I will guide you about the apostillation process or embassy attestation process of 3 countries, for Bangladesh, for Pakistan and India. And before the start of this video, I would like to request you that please subscribe to my channel and like this video. So if you are from any other country and want to know about the process of apostillation or embassy attestation, then please leave the name of your country in the comment section. I will try to make a video for your country as well. So now first I will discuss about the embassy attestation process of the Bangladesh. Please keep in your mind that Bangladesh is not a member of apostille countries. So you cannot apostille your documents in Bangladesh. You must have to attest your documents from the Korean embassy in your country. So the process is very simple. For example, you want to apply for master's degree. So you have to take your bachelor's degree and bachelor's transcript to the university. First step is go to the university and ask the university to attest your documents. After your university, you have to go to Ministry of Education. And if your documents are attested from the university, then Ministry of Education, they will attest your documents. So after the Ministry of Education, you have to go to Ministry of Foreign Affairs and ask them to attest your documents. And in the end, you go to Korean embassy in your country and they will attest your documents. So now your documents, they are eligible to apply for GKS 2022 graduate scholarship. So this is the simple process for Bangladesh. Now I will explain the process of Pakistan and India in their own language. तो अब मैं पाकिस्तान से आपको कोरियन एम्बेसी से डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करने का तरीका बताऊंगा। आपने एक बात जहन में रखनी है कि पाकिस्तान से भी आप जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपोस्टाइल नहीं करवा सकते, क्योंकि पाकिस्तान अपोस्टाइल जो मेंबर्स हैं उनकी लिस्ट में नहीं है। तो जो अपोस्टाइलेशन का प्रोसेस है और जो एम्बेसी अटेस्टेशन प्रोसेस है, ये एक ही है। आपने अपोस्टाइलेशन से और कौंसलर अटेस्टेशन से कंफ्यूज नहीं होना। अपोस्टाइल पाकिस्तान में एप्लीकेबल नहीं है, इस वजह से आपको कौंसलर अटेस्टेशन या जिसको एम्बेसी अटेस्टेशन कहते हैं वो करवानी पड़ेगी। तो उसके लिए आपने करना क्या है, सबसे पहले जो आपकी बैचलर्स की डिग्री है और बैचलर्स का ट्रांसक्रिप्ट है, अगर आप मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वो आपने HEC से अटेस्ट करवाना है। और HEC से अटेस्ट करवाने के लिए सबसे पहले आपको HEC की वेबसाइट पर जाना पड़ेगा और वहां पर डिग्री अटेस्टेशन प्रोसेस का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके फीस सबमिट करवानी पड़ेगी। उसके बाद वो आपको एक अपॉइंटमेंट डेट देंगे और उस डेट को आपने HEC जाना है और वहां से अपने डॉक्यूमेंट्स को सबसे पहले अटेस्ट करवा के आना है। तो जो HEC है वो आपके डॉक्यूमेंट्स एक ही दिन में अटेस्ट कर देगी, मतलब आप जाके उन्हें अपने डॉक्यूमेंट्स देंगे और वो आपको कहेंगे कि 3 घंटे या 4 घंटे बाद आके अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाएं। तो HEC से सबसे पहले आप अपने डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवा लेंगे, उसके बाद आपने अपने डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवाने हैं MOFA से, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से। पहले तो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में खुद जाके डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवाने पड़ते थे, लेकिन आजकल वो ऑनलाइन भी अटेस्ट कर देते हैं। उसका प्रोसीजर ये है कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स लेके, अपना ID कार्ड लेके TCS के ऑफिस जाएंगे या जेरिस जिसको MNP कहते हैं उनके ऑफिस जाएंगे। तो बेहतर ये है कि आप TCS के ऑफिस चले जाएं, उनको आप जाके कहेंगे कि मैंने अपने MOFA से डॉक्यूमेंट अटेस्ट कराने हैं मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से। तो वो आपको एक फॉर्म दे
दे देंगे, वो कहेंगे कि ये फॉर्म आप फिल करें और उसके साथ जो जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे वो आपको अटैच करने होंगे। मतलब अगर आपने अपनी बैचलर्स की डिग्री और बैचलर्स का ट्रांसक्रिप्ट अटैच करवाना है और उसके साथ ही आपको अपने आईडी कार्ड्स भी या एफआरसी हैं वो भी अटैच करवाने पड़ेंगे, तो आप वो उनको डॉक्यूमेंट्स देंगे, उनकी फोटोकॉपीज देंगे, अपने आईडी कार्ड की फोटोकॉपी देंगे और उनके फीस सबमिट करवा देंगे। तो वो आपके डॉक्यूमेंट्स लेके मोफा को भेजेंगे और वो वापस वहां से अटैच करवा के आपको 10 से 15 दिन के अंदर आपके एड्रेस पे वापस भेज देंगे। तो अब आपके डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो मोफा या मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से भी अटैच हो चुकी हैं। उसके बाद आपने अपने डॉक्यूमेंट्स कोरियन एम्बेसी से अटैच करवाने हैं, उसके लिए आपको कोरियन एम्बेसी जाना पड़ेगा और वहां पे जाके जब आपके डॉक्यूमेंट्स अटैच होंगे मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से भी और HEC से भी, तो वो आपके डॉक्यूमेंट्स ले लेंगे और आपको 2 से 3 दिन का टाइम देंगे कि 2 से 3 दिन के बाद आके अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाइएगा और वो आपको एम्बेसी अटेस्टेशन के भी आपके डॉक्यूमेंट्स पे स्टैंप लगा देंगे। तो अब आपके डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो अटेस्ट हो चुके हैं और उनको आप GKS के लिए यूज कर सकते हैं। और ये सिंपल सा प्रोसेस है पाकिस्तान के बारे में, लेकिन इसमें टाइम काफी ज्यादा लग जाता है, इसमें तकरीबन 1 महीना लग जाता है। तो आप लोगों ने ये कोशिश करनी है कि आप आज से ही अपने डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवाना शुरू कर दें, क्योंकि जब GKS स्कॉलरशिप स्टार्ट हो जाएगी तो उस वक्त आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करवा सकें। और सबसे लास्ट में मैं आपको इंडिया से डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवाने का तरीका बताऊंगा। इंडिया में भी मोस्टली लोग हिंदी समझ लेते हैं, लेकिन कुछ लोग जो हिंदी नहीं समझ सकते तो उनके लिए मैंने इंग्लिश में सब टाइटल्स भी दे दिए हैं, तो आप सब टाइटल्स को देख के और उसके जरिए मेथड समझ के अपने डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करवा सकते हैं। तो इंडिया जो है वो अपोस्टाइल मेंबर्स जो हैं, जो दुनिया के अपोस्टाइल कंट्रीज की लिस्ट है उसका मेंबर है। तो इंडिया में आपको जो कोरियन एम्बेसी है उससे डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवाने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ अपोस्टाइल डॉक्यूमेंट्स को करवा लेंगे तो वो भी आपके डॉक्यूमेंट्स GKS के लिए यूज हो सकते हैं। लेकिन जो अपोस्टाइल का प्रोसेस है वो काफी महंगा भी है और इसमें काफी ज्यादा टाइम भी लगता है। तो अगर आप अपना टाइम बचाना चाहते हैं तो इंडिया में कई एजेंसीज हैं जो आपके डॉक्यूमेंट्स आपको अपोस्टाइल करवा के दे देती हैं, लेकिन वो आपसे एक्स्ट्रा पैसे चार्ज करती हैं। तो ये आप लोगों पे डिपेंड करता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट खुद अपोस्टाइल करवाना चाहते हैं या आप किसी एजेंसी के थ्रू अपने डॉक्यूमेंट्स को अपोस्टाइल करवाना चाहते हैं। तो अब मैं आपको अपोस्टाइल का प्रोसीजर बता देता हूं कि इंडिया में अपने डॉक्यूमेंट्स को अपोस्टाइल कैसे करवा सकते हैं। तो सबसे पहले आपने अपने डॉक्यूमेंट्स लेके नोटरी पब्लिक के दफ्तर जाना है, जो कि किसी भी तहसील में होता है, या लॉयर के पास आप जा सकते हैं। तो सबसे पहले वो आपके डॉक्यूमेंट्स पे नोटरी पब्लिक की स्टैंप लगाएगा। जब आपके डॉक्यूमेंट्स पे नोटरी पब्लिक की स्टैंप लग जाएगी तो उसके बाद आपने अपने डॉक्यूमेंट्स SDM ऑफिस लेके जाने हैं। और आपको पता है कि SDM ऑफिस आप डायरेक्ट नहीं जा सकते, वहां से आपको पहले अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है और वो आपको 7 दिन या 10 दिन की अपॉइंटमेंट देते हैं। लेकिन अगर आपके कोई लिंक्स हैं या आप किसी एजेंसी के थ्रू अटेस्ट करवा रहे हैं तो फिर आप ये अपॉइंटमेंट को स्किप भी कर सकते हैं, वरना आप SDM ऑफिस से अपॉइंटमेंट लेंगे और SDM ऑफिस जाके अपने डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करवा लेंगे। जब आपके डॉक्यूमेंट्स SDM ऑफिस से अटेस्ट हो जाएंगे उसके बाद आपने MEA से अपने डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवाने हैं, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स। जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है वहां आपने डायरेक्ट नहीं चले जाना, उसके हेड ऑफिस नहीं चले जाना, उसके 15 सब डिवीजन है मुख्तलिफ सिटीज में। तो आपने गूगल से सर्च कर लेना है कि आपके पास जो सिटी है उसमें कहां पे उसका जो है सब डिवीजन है। तो आपने अपने डॉक्यूमेंट्स लेके सब डिवीजन में जाना है, MEA मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के सब डिवीजन में, उस सिटी में जो कि आपके घर के पास है। तो वहां से जाके आपने अपने डॉक्यूमेंट्स उन्हें देने हैं। तो जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर वाले हैं वो अपोस्टाइल की स्टैंप आपके डॉक्यूमेंट्स पे लगा देंगे। तो अब जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपोस्टाइल हो चुके हैं और अब आप उन्हें GKS के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस था इंडिया के बारे में। सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस वीडियो एंड यू वांट टू नो द प्रोसेस ऑफ अपोस्टाइलेशन और एम्बेसी अटेस्टेशन ऑफ योर कंट्री, देन प्लीज लीव द नेम ऑफ योर कंट्री इन कमेंट सेक्शन। I will try to make a video for your country. So if you like this video, please like this video and don't forget to subscribe to my channel. See you in next video. Take care. Allah Hafiz.